ਸਾਸ਼ਿਕਾਲ ਜੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਫਾਸਟ ਵੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਖਬਰਨਾਮਾ ਮੈਂ ਹਾਂ ਸ਼ਿਵਾਨੀ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਅੱਜ ਦੇ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੀ ਆ ਮੁੱਖ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਪੰਜਾਬ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਤੇ ਸਾਂਸਦ ਸ਼ਵੇਤ ਮਲਿਕ ਨੇ ਕੈਨੇਡੀ ਐਵਨਿਊ ਪਾਰਕ ਵਿਖੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹਾਲ ਦਾ ਕੀਤਾ ਸ਼ੁਭਾਰੰਭ मंत्री सुखविंदर सिंह सरकारिया ने किया विकास कार्यों का शुभारंभ मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी की अगुवाई हेठ पंजाब सरकार बेहतरीन काम कर रही है आख्या मेडिकल शिक्षा मंत्री डॉक्टर राजकुमार ने बटाला विच विकास कार्य तेजी नाल जारी आख्या मंत्री तृप्त राजेंद्र सिंह बाजवा ने हते हुण खबरां विस्तार नाल पंजाब बीजेपी के साबका प्रधान अते सांसद श्वेत मलिक ने कैनेडी एवेन्यू पार्क विखे कैनेडी एवेन्यू वेलफेयर एसोसीएशन के सहयोग नाल कम्युनिटी हॉल का शुभारंभ किया श्री मलिक ने लोगों को हर लोड़ीदा सहयोग देने का भरोसा दिता इलाका वासियों वालों श्री मलिक का धन्यवाद किया गया अर्जुन मलिक प्यारालाल सेठ मनोहर सिंह सैनी संदीप तवन नरेश सैनी रामपाल मेहरा समेत कई लोग इस मौके मौजूद सन मैनूं बड़ी खुशी है कि जो मेरा निवास स्थान है कि जिथों मैनूं हमेशा सपोर्ट मिली चाहे मेरा पहला इलैक्शन सी दूसरा इलैक्शन सी तीसरा इलैक्शन सी जदों मैनूं पार्षद का चुनाव जिताया गया और उस तो बाद मैनूं मेयर बनाया उस तो बाद मैनूं MP का बनने का सौभाग्य मिलिया और पंजाब भाजपा का प्रधान बनने का सौभाग्य मिलिया सो उहदी जिहड़ी री जिहनूं कहिंदे नीहां दे पत्थर सीगे ਉਹ ਸੀਗੇ ਮੇਰੇ ਕੈਨੇਡੀ ਐਵਨਿਊ ਦੇ ਨਿਵਾਸੀ ਕਿ ਇਹ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਆਡੀਟੋਰੀਅਮ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਯੋਗਾ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡੀ ਐਵਨਿਊ ਦੇ ਨਿਵਾਸੀ ਨੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਕ ਬੈਡਮਿੰਟਨ ਕੋਰਟ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਣਵਾਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਬੜਾ ਈਜ਼ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਰੇਨ ਸ਼ੈਲਟਰਸ ਬਣਾਏ ਨੇ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਵਾਟਰਫਾਲ ਔਰ ਫਾਊਂਟੇਨ ਬਣਵਾਏ ਨੇ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਹਟਸ ਬਣਵਾਈਆਂ और बेंचेस बनवाए ने सारा टोटल डेवलपमेंट जी है और कैनेडी एवेन्यू दी हो चुकी है अज श्री श्वेत मलिक जी मैंबर राज्यसभा मैंबर पार्लीमेंट साड़ी कैनेडी एवेन्यू पार्क दे विच कम्युनिटी हॉल दी जिहड़ी कंस्ट्रक्शन सी उहदा उद्घाटन करन तशरीफ लियाए सी और सारे निवासियों ने कैनेडी एवेन्यू दे जिन्ने निवासी ने उन्होंने उन्हां दा वेलकम किया विधानसभा हलका अटारी ਅਤੇ ਹਲਕਾ ਰਾਜਸਥਾਨੀ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਈ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੁਖ ਸਰਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪੁੱਜ ਕੇ 250 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀ ਲਾਗਤ ਨਾਲ ਪਿੰਡ ਵਡਾਲਾ ਪਿੱਟੇਵੜ ਅਤੇ ਕਲੇਰ ਵਿਖੇ ਲਾਹੌਰ ਬ੍ਰਾਂਚ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਕਲੇਰ ਮਾਈਨਿੰਗ ਅਤੇ ਕੰਕਰੀਟ ਲਾਈਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਕਾਰਜਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਅਤੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਹਲਕੇ ਵਿੱਚ ਵਿਕਾਸ ਕਾਰਜ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਹਨ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ ਇਸ ਮੌਕੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪਰਿਸ਼ਦ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਦਿਲਰਾਜ ਸਿੰਘ ਦੇਖੋ ਜੀ ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ UBDC ਸਿਸਟਮ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾਝੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਮਾਲਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੀਆਂ ਨਹਿਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਪੱਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਅਤੇ ਕਦੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ UBDC ਸਿਸਟਮ ਸੀਗਾ ਮਾਝੇ ਦਾ ਇੱਧਰ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਸੈਂਟਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹ ਮਸਲਾ ਉਠਾਇਆ ਸੀਗਾ ਪਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੀ ਮਨਸ਼ਾ ਤਾਂ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਸੁੱਖ ਰੱਖਣੀ ਆ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਬਣਨੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੇ ਸਾਰਾ UBDC ਜਿਹੜਾ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਾਰੇ ਤਿੰਨੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਮਾਝੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪੱਕੇ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਬ੍ਰਾਂਚ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ 250 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਰਾ ਲਿਆ ਉਹਦੇ ਤਹਿਤ ਹੀ ਅੱਜ ਕੁਝ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤੇ ਸੀ ਉਦਘਾਟਨ ਕੋਜ ਅੱਜ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸੂਏ ਆ ਸਾਡੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਹਿਰਾਂ ਆ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪੱਕੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਕਿੰਨਾ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਲੇਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਨਹਿਰ ਜਾਂਦੀ ਆ ਇਹ ਬੜੇ ਹੀ ਜਿਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੰਗ ਸੀ ਕਿ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਹਿਰਾਂ ਪੱਕੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਨਹਿਰ ਜਿਹੜੀ ਪੱਕੀ ਕੀਤੀ ਮੈਡੀਕਲ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਨੇ ਜੰਡਿਆਲਾ ਵਿਖੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਬਿਹਤਰ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸਾਲ 2022 ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਮੁੜ ਤੋਂ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੇਗੀ
उन्होंने कहा कि जल्द ही पंजाब दी चोणां विच बाकी पार्टियां दा असली चेहरा सामने आवेगा। देखो गल पता की है जी, अज देश तो जिन्हें भी चीफ मिनिस्टर तुम देखोगे ना, जे पूरे देश तो सब तो पढ़िया लिखा कोई मुख्यमंत्री है तो चरणजीत सिंह चन्नी है। पूरे देश के अंदर कोई गरीब ते दलित कोई मुख्यमंत्री है तो कांग्रेस पार्टी ने पंजाब च उस नूं बनाया। चरणजीत सिंह चन्नी 2022 दे विच भी सरकार रिपीट करेगा और कांग्रेस पार्टी 2022 च भी सरकार आएगी। बई उन्हां दी गरंटी उन्हां दे MLA नहीं मनन तैयार, उन्हां दी पार्टी के लोग उन्हां दी गरंटी नहीं मानते। तो भगवंत मान डिप्रैशन च गया है बेचारा, वह भी गरंटी नहीं मानता पाया। वह कहता कि घर के बाहर भजी जाते ही MLA छड़ छड़ के भजी जाते ही। तो दिल्ली के विच गैस टीचर वो हड़ताल के उपर है। केजरीवाल साहब ये दसन कि दिल्ली के विच किन्ने टीचर भर्ती किया, किन्ने टीचर पक्के किया, किन्ने सफाई कर्मचारियों भर्ती किया, किन्ने सफाई कर्मचारी पक्या किया। ये नाटकबाजी बंद करो, जल्दी दिल्ली जा रहे हैं और तुहाडा चेहरा दिखावांगा दिल्ली के लोगों च जाके। ये मीडिया के सामने सवाल करांगा, बई मैनू दसो बई कोई स्कूल बनाया? ये तो स्कूल कांग्रेस के टाइम से बने, ये स्कूल शीला दीक्षित ने बनाए। बई केजरीवाल साहब एक भी स्कूल बनाया, एक भी कॉलेज बनाया, एक भी हस्पताल बनाया? बई अज तुसी गल्लां कर रहे हो, मैं तुहानू कहा कि तुसी 0/0 हो। कैबिनेट मंत्री त्रिपुराजेंद्र सिंह बाजवा ने बटाला में चल रहे विकास कार्यों का जायजा लिया और नाल ही बटाला की गौशाला लई 20 लाख रुपए की राशि दी। उन्होंने कहा कि पंजाब सरकार वालों बटाला का संपूर्ण विकास करवाया जा रहा है। उन्होंने लोगों की मुश्किलें सुनिया और उन्हां दे हल का भरोसा भी दिता। इस तो बाद 14 करोड़ रुपया लगना वा, पैसे मेरे सरकार वालों इरीगेशन डिपार्टमेंट आ चुके हैं। पिछले बंदे जिन्हें बनाउंदे सी रिटायर हो गए ने, नवे जिहड़े आए ने उन्होंने जगह दिखा ली गई है। मेरा ख्याल छेती वो काम शुरू हो जाएगा। गौशाला च पहला 6.5 लाख रुपया आ गया, इन्हों का 20 लाख पूरा करना, बाकी भी आ जाएगा। उन्होंने कह रहे हैं जी, CM साहब कह रहे हैं भी जिला बनाओ। सो CM साहब के ध्यान से अंडर कंसिडरेशन है। पोजिशन का काम होंगे वा क्रिटिसाइज करना, पर साड़ी सरकार साड़ा चीफ मिनिस्टर बहुत वधिया काम कर रहा, तो इलैक्शन पता लग जाएगा भी कौन किन्ने पानी खलोता। श्रोमणी अकाली दल बादल के हलका दक्षिण के इंचार्ज तलवीर सिंह गिल वालों वार्ड नंबर 65 विखे एक विशेष मीटिंग की गई और पार्टी की मजबूती लई कई विचार सांझियां कीतियां गईयां और कई फैसले भी लाए गए। इस मौके कई परिवार श्रोमणी अकाली दल बादल विच शामिल होए, जिन्हां नूं सरदार गिल वालों सरोपे पा के सन्मानित किया गया और वधाई दिती गई। इस मौके राजकुमार, विशाल कुमार, सविंदर कुमार, हरप्रीत सिंह, जसप्रीत सिंह, बलजीत सिंह, राजू समेत वड्डी गिणती विच इलाकावासी अते वर्कर मौजूद सन। विधानसभा हलका अमृतसर उत्तरी विच मुकम्मल विकास कारज करवाए गए हन। यह विचार विधायक सुनील दत्ती ने अपने हलके दी वार्ड नंबर 12 विखे लोगों के नाल मुलाकात करदिआं सांझे कीते। इस मौके इलाकावासियां ने वार्ड विच करवाए गए विकास कारजां लई श्री दत्ती दा धन्नवाद कीता, उन्हां नूं सन्मानित कीता गया। श्री दत्ती ने कहा कि चल रहे विकास कारजां विच किसी भी किस्म की कमी नहीं आन दित्ती जाएगी। इस मौके साबका कौंसलर कृष्ण शर्मा कुक्कू, रामा प्रधान समेत कई लोग मौजूद सन। वार्ड नंबर 12 दे विच अज मैं पहुँच के अपनी पब्लिक नूं मिलिया। इत्थे साडे रामा प्रधान जी, कुक्कू जी साडे ओवरऑल इंचार्ज ने मेरे नॉर्थ दे, और सारे लौरिया परिवार मेरा खड़ा। ये धन्नवाद समारोह सी जी सारिआं रख्या कि सड़कां बन गईआं, लाइटां लग गईआं, पार्क वेखो सजे पए आ। ये कित्थे इन्हां इलाकिआं दे विच, गरीब इलाकिआं दे विच किहदे ने बच्चे तरसदे सन, आ झूले लगे आ, प्ले स्टेशन लग गए, जिम अच्छे लग गए, पूरी डिवेलपमेंट हो गई, सड़कां बाहर बन गईआं, लाइटां लग गईआं, ट्यूबवैल लग गए। इन्हां ने इलाके ने मैनूं अज धन्नवाद लई बुलाया सी। मैं इन्हां नाल होर वादे कीते ने कि जो भी तुसीं मैनूं काम कहोगे वह तुहाडे सारे कीते जाणगे। मैं कंडा सिंह वाले दे विच इक रैली रखी सी, जो अज तक दे काम सीगे ओह जिन्ने भी लोगों ने कंप्लीट काम कीते ने, अज लोगों ने बड़ा तगड़ा हंगारा भरिया। तकरीबन 500 आदमी लेडीज ते जेंट्स इत्थे इकट्ठे होए और इन्हां ने एक वादा कीता दत्ती जी नाल भी अग्गे बतौर MLA तुहाडी सेवा लई आ। जिला चुनाव अधिकारी कम डिप्टी कमिश्नर गुरप्रीत सिंह खैरा ने नवे वोटरों के दावे और एतराज़ लई 29 नवंबर सारे पोलिंग स्टेशनों से विशेष कैंप लाने की हिदायत की है।
आख्या कि उन्हें 3 नवंबर 2021 सारे BLOs सैक्टर अफसर चौन स्टेशनों उ बैठ के नवे वोटर के दावे इतराज़ लैणगे। अमृतसर टेनिस एसोसीएशन वालों डॉक्टर समीर राय मेमोरियल कंपनी बाग टेनिस कोर्ट विखे 3 दिनी पंजाब ओपन टेनिस टूर्नामेंट का आयोजन किया गया, जिस दौरान वड्डी गिनती में खिडारिया ने इस टूर्नामेंट में भाग लिया। जिसके चलदिया इस 3 दिनी टूर्नामेंट दौरान जेतू रहे खिडारियों में इनाम वंडे गए और उन्होंने सम्मानित किया गया और बधाई दी गई। इस मौके फास्टवे और नेट प्लस से सरदार सुखमृत सिंह, EMC ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल से MD पवन अरोड़ा, सैक्टरी हनी, गिरीश आहूजा, अमन वधवा, गुरमीत नारंग समेत वड्डी गिनती खिडारी एसोसीएशन के मैंबर मौजूद सन। टेनिस टूर्नामेंट एसोसीएशन के प्रधान सरदार सरबजीत सिंह राजू जी के मार्गदर्शन हेठ करवाया गया। अज अमृतसर टेनिस एसोसीएशन दे विच जिहड़ा टूर्नामेंट कराया गया, जिदे प्रेसिडेंट राजू जी और गिरीश आहूजा जी, डॉक्टर राणा होर गणमान्य जिन्हें भी सदस्य इत्थे मौजूद ने, बहुत ही वधिया ईवेंट जिहड़ा ऑर्गनाइज़ किया गया। किसी भी शहर दे विच जिहड़े ईवेंट ऑर्गनाइज़ करने वाले बंदे हुंदे आ उन्हां दा बड़ा वड्डा रोल हुंदा किसी भी संस्था नूं अगे वधाना। साडे यूथ नूं, साडे अंबरसर नूं, छोटे बच्चियां नूं एक प्लेटफॉर्म की लोड़ सी, इन्हां ने एफर्ट्स लगाए और प्लेटफॉर्म की शुरुआत की। अज मैं सुनया कि बड़े दिनों बाद, बड़े सालों बाद इन्ने 60 तो वध जां 90 तो वध बच्चियां ने जिहड़ा इत्थे पार्टिसिपेट किया वा। सो बच्चों वास्ते भी एक नवी एक इंस्पिरेशन जिहड़ी है वो डिवेलप हुई है कि साडे अपने शहर दे विच असीं कुछ करना चाहते हैं, साडा खेल कूद दा सिस्टम है वो असीं करना चाहते हैं। सो मैं सारे ना पहलों तो जिहड़े इहदे मैंबरस ने, प्रेसिडेंट ने और अपने उन्हां नूं वधाई देना चाहना वा। देखो जी, बड़े सालों बाद अमृतसर दे विच एडा वड्डा टूरनामेंट ऑर्गनाइज़ होया जिहदे विच 90 तो वध पार्टिसिपेंट्स पंजाब दे वख वख शहरां दे विचों आए ने। और सब तो वड्डी गल है कि अंडर 10, अंडर 12, अंडर 14 और अंडर 16 दे बच्चे सारे अज इत्थे इकट्ठे होए ने और अपना अपना उन्होंने परफॉर्मेंस दिती है। विनर्स नूं प्राइज़ और कैश मनी दिती गई है। यह सारा कुछ साडे स्पोंसर श्री पवन अरोड़ा जी, EMC ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स, राजू जी फास्टवे, ब्लैसिंग्स श्री राजन गिल जी, नीलमणि खेमका जी, बॉबी रंधावा जी ते शैली भाजी जिन्होंने सानू कॉन्ट्रीब्यूट किया है। टूरनामेंट डायरेक्टर श्री अमन वधवा, डॉक्टर राणा ने बहुत ज़्यादा एफर्ट की इस टूरनामेंट नू सफल बनाने दे विच। श्री बलवंत इकबाल जी भी काफ़ी सक्रिय रहे ने। मैं सब नू थैंक्स करना। मैंने पार्टिसिपेट किया, आई ऑल्सो वन 2 ट्रॉफीज, तो मैं बहुत खुश हूँ। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि सबको आना चाहिए इधर खेलने के लिए। पंजाब में ऐसा मेरे हिसाब से तो इंडिया में भी कहीं इतना इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं होगा। आई एम फ्रॉम PSLT, मैं यहीं पे खेलता हूँ एंड आई वन 2 ट्रॉफीज़। बहुत अच्छा हुआ, बहुत लोग आए, 90 पीपल केम जस्ट टू प्ले। तो मैं बहुत खुश हूँ कि मैंने पार्टिसिपेट करके 2 ट्रॉफी। ऐसे बहुत लोग आजकल फ़ोन में लगे रहते हैं, तो मैं कहता हूँ कि आउटडोर स्पोर्ट्स में थोड़ा लगें और अच्छा होता है, थोड़ा हेल्थ को ठीक रखें। ईटी की तरफ से जो टूर्नामेंट हुआ है, काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़ थी, काफ़ी अच्छा सब कुछ, मैनेजमेंट वगैरह सब कुछ अच्छी थी एंड काफ़ी दूर दूर से लोग आए थे पार्टिसिपेट करने ऑल ओवर पंजाब एंड इट वाज गुड। काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है, एवरीवन शुड विजिट वंस। अच्छा है, मतलब काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज, एवरीथिंग इज 5-star, अच्छा है सब कुछ। CAE स्टाफ समेत पुलिस पार्टी वालों कतरीबाग ने बिजली कारतूस साजन बिंद और गुरसेवक सिंह काबू करके इन्हों के कब्जे विचों 4 चोरीशुदा मोटरसाइकिल बरामद करके मुकदमा दर्ज किया गया। दोषियों तों अगे पुछगिछ जारी है। कौंसलर विकास सोनी ने अपने गृह विखे लोगों के नाल मुलाकात की, उन्हों के मुश्किल सुनिया, इन्हों के हल का भरोसा दिता। उन्होंने आख्या कि उप मुख्यमंत्री ओम प्रकाश सोनी की अगवाई हेठ विधानसभा हलका अमृतसर केंद्र विच विकास कार्य करवाए जा रहे हैं और लोगों दी मुश्किल हल कीतियां जा रही हैं।
ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਕਮ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਚੋਣ ਅਫਸਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਦੇ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ਾਂ ਹੇਠ ਭਾਰਤ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਯੋਗਤਾ ਮਿਤੀ 1 ਜਨਵਰੀ 2022 ਅਨੁਸਾਰ ਵੋਟਰਾਂ ਦੀ ਹਿੱਸੇਦਾਰੀ ਵਧਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਚਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਵੋਟਰ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਮੁਹਿੰਮ ਦੇ ਤਹਿਤ ਕਾਮਰੇਡ ਸੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੋਸ਼ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਵਿਖੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਵੀਪ ਟੀਮ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਕਮ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀਅਨ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਕੌਰ ਨੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ। ਸਰਦੀ ਦੀ ਰੁੱਤ ਦੀ ਆਮਦ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਸਰਦੀ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਮੂੰਗਫਲੀ, ਰੇਵੜੀ ਅਤੇ ਗੱਚਕ ਲੋਕ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਖਾਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਸਰਦੀ ਦੀ ਰੁੱਤ ਦੀ ਆਮਦ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣ ਨਾਲ ਹੀ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਦੁਕਾਨਾਂ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਵਿਕਰੀ ਲਈ ਸਮਾਨ ਸੱਜ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਦਾ ਆਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਚਾਹੇ ਸਰਦੀ ਦੀ ਰੁੱਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਪਰ ਮੂੰਗਫਲੀ, ਰੇਵੜੀ ਅਤੇ ਗੱਚਕ ਦੇ ਗ੍ਰਾਹਕ ਹਾਲੇ ਘੱਟ ਹਨ। ਇਸ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੀ ਮਾਰ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੂੰਗਫਲੀ, ਗੁੜ, ਤਿਲ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਤੇਜ਼ੀ ਹੈ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਮੂੰਗਫਲੀ, ਰੇਵੜੀ ਅਤੇ ਗੱਚਕ ਦੇ ਰੇਟ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ ਵਾਧਾ ਹੈ। ਹਾਲੇ ਗ੍ਰਾਹਕੀ ਘੱਟ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸਰਦੀ ਵਧੇਗੀ ਇਸ ਸਮਾਨ ਦੀ ਵਿਕਰੀ ਵੀ ਵਧੇਗੀ। ਮੂੰਗਫਲੀ ਗੱਚਕ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਮੂੰਗਫਲੀ ਹੋ ਗਈ, ਤਿਲਾਂ ਵਾਲੀ ਗੱਚਕ, ਰਿਉੜੀਆਂ, ਸੂਰ ਲੱਡੂ ਮਹਿੰਗੀ ਆ, ਖੰਡ ਵੀ ਮਹਿੰਗੀ, ਗੁੜ 10-10 ਰੁਪਏ ਕੋਲੋਂ ਮਹਿੰਗੀ ਗਈ, ਖੰਡ ਵੀ, ਗੁੜ ਵੀ, ਮੂੰਗਫਲੀ ਵੀ ਮਹਿੰਗੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਰਿਉੜੀਆਂ ਤਿਲ ਲੱਗੇ ਉਹ ਵੀ ਮਹਿੰਗੇ ਆ, ਉਸ ਡੀਜ਼ਲ ਪੈਟਰੋਲ ਮਹਿੰਗਾ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਬੜਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 60 ਰੁਪਏ ਡੀਜ਼ਲ ਤੇਲ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਡੀਜ਼ਲ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਇਸ ਵੇਲੇ 90 ਰੁਪਏ ਡੀਜ਼ਲ ਦਾ ਭਾਅ ਹੈ, 85 ਰੁਪਏ, ਇਹ ਵੀ ਫਰਕ ਪੈ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਾਮ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਾਰ ਮਾਰੀ। ਸਰਦੀ ਮੂੰਗਫਲੀ, ਗੱਚਕ, ਰਿਉੜੀ ਵਗੈਰਾ ਸਭ, ਠੰਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਲੇਕਿਨ ਗਾਹਕ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਗਾਹਕ ਮੰਦਾ ਵੈ, ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ ਸੌਦੇ ਮਹਿੰਗੇ ਹੈ, ਰਿਉੜੀ ਮਹਿੰਗੀ, ਮੂੰਗਫਲੀ ਵੀ ਮਹਿੰਗੀ, 25-25, 30-30 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਚੀਜ਼ ਮਗਰੋਂ ਹੀ ਮਹਿੰਗੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਗੁੜ ਖੰਡ ਤਾਂ ਚਲੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈਗਾ ਹੀ ਹੈ, 300-400 ਰੁਪਇਆ ਉਹ ਵੀ ਤੇਜ਼ ਹੈ, ਤਿਲ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਪੂਰਾ ਅਸਰ, ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਦੀ ਕਮਾਈਆਂ ਘੱਟ ਜਾਂਦੀ ਜਿਹੜੇ ਸੌਦੇ ਮਹਿੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਕਰਨੇ ਔਖੇ, ਜੇ ਕਮਾਈਆਂ ਨਾ ਹੋਣਗੀਆਂ ਤਾਂ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਕਿੱਥੇ ਹੋਣਗੇ। ਉਮੀਦ ਬਸ ਲੋਹੜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਗਾਹਕ ਤੁਰੇਗਾ ਤਾਂ ਫੇਰ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਅਸਰ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਪੂਰਾ ਅਸਰ ਹੈਗਾ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਅਸਰ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੂੰਗਫਲੀ ਦਾ ਦਾਣਾ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਸਸਤਾ ਸੀ, ਐਤਕੀ ਮਹਿੰਗਾ ਹੈਗਾ, ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ 90 ਰੁਪਏ ਭਾਅ ਕੱਚੇ ਦਾਣੇ ਦਾ, ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ 70 ਰੁਪਏ ਭਾਅ ਸੀ। ਉਮੀਦ ਇਹੋ ਕਰਦੇ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਕੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਅਪ ਡਾਊਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਦਿਨੋ ਦਿਨ, ਮਾਲ ਲੇਬਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਥੱਲੇ ਜੀ, ਮਾਲ ਕੀ ਬਣਨਾ। ਇਹ ਯੂਪੀ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਖਾਸ ਕਰ ਗੱਚਕ ਬਣਾਈ ਦੀ ਹੈ, ਲੋਕਲ ਜਿੰਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਹੱਥੀਂ ਕਰਕੇ ਕਰੀਦਾ, ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਨੇ ਪਏ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਤਾਂ ਉਮੀਦ ਇਕੱਲਾ ਚੱਲੇਗਾ, ਪਰ ਜੇ ਥੱਲੇ ਲੇਬਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਕੰਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲੇਗਾ। ਸਰਦ ਰੁੱਤ ਦੀ ਆਮਦ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸਰਦ ਰੁੱਤ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਮੂੰਗਫਲੀ, ਗੱਚਕ, ਰਿਉੜੀਆਂ ਖਾਣੀਆਂ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਸ ਆਈਟਮ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਅਸਰ ਖਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਦਾ ਆਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੂੰਗਫਲੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੈ, ਤਿਲ ਮਹਿੰਗੇ ਨੇ, ਗੁੜ ਮਹਿੰਗਾ ਹੈ, ਸੋ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਇਸ ਸਾਰੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਅਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਾਜ 'ਤੇ ਪੈ ਲਿਆ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਜੈਸੀ ਜੈਸੀ ਸੀਜ਼ਨ ਚੱਲੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗ੍ਰਾਹਕੀ ਚੱਲੇਗੀ, ਪਰ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਅਸਰ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਤੇ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਰਕੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ, ਸੰਦੀਪ ਸਿਆਲ, ਫਾਸਟ ਨਿਊਜ਼, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ। ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਡਾਕਟਰ ਸੁਖਚੈਨ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਦੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ 'ਤੇ ਥਾਣਾ ਏ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ ਐਸਐਚਓ ਰਾਕੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ, ASI ਕਪਿਲ ਕੁਮਾਰ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਸਰਚ ਮੁਹਿੰਮ ਚਲਾਈ ਗਈ ਅਤੇ ਚੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਸ਼੍ਰੀ ਦੁਰਗਾ ਮਾਤਾ ਭਜਨ ਮੰਡਲੀ ਸੁੰਦਰ ਨਗਰ ਸਾਵਨ ਨਗਰ ਵੱਲੋਂ ਮੰਦਰ 'ਚ ਦੁਰਗਾ ਮਾਤਾ ਵਿਖੇ 50 ਵਾਰ ਜਾਗਰਨ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਭਗਵਤੀ ਮਾਂ ਦੀ ਜਯੋਤੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਐਸਕੇ ਮਿਊਜ਼ੀਕਲ ਗਰੁੱਪ ਅਤੇ ਸਿਸਟਰ ਮੀਤ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਭਗਵਤੀ ਗੁਣਗਾਨ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਮਹੰਤ ਸੋਨੂ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਗਗਨ ਬੇਦੀ ਮਿੰਟੂ, ਨਿਰਮਲ ਸ਼ਰਮਾ, ਦੀਪਕ ਪਾਟੀਆ, ਰਾਜੂ ਪਾਟੀਆ, ਜਨਕ ਸੂਦ, ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਸਿੰਘ, ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ, ਅਜੇ ਕੁਮਾਰ, ਅਕਸ਼ੈ ਪਾਟੀਆ, ਸੁਨੀਲ ਕੁਮਾਰ, ਸ਼ਕਤੀ ਮਿੰਟਾ, ਨੋਨੂ ਸਮੇਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰੀ ਅਤੇ ਭਗਵਤੀ ਗੁਣਗਾਨ ਸੁਣਿਆ।
चंद सिंह गिल दियां हिदायतां ते पुलिस वलों मॉल ऑफ अमृतसर चेकिंग की गई अते वाहनां दी भी चेकिंग की गई। मॉल दे आसे पासे लगे सीसीटीवी कैमरे भी चेक किए गए। सेहत विभाग वल्लों सूचना मुताबिक 28 नवंबर नूं कोविड केसां दी गिनती सी 0। जिला अमृतसर दे विच एक्टिव केसिस दी गिनती है 5। अते हुण समां चला है छोटे जे ब्रेक दा। ब्रेक तों बाद तुसीं देखोगे ट्रैफिक नूं सुचारू ढंग नाल चलाउण दे लई सर्किट हाउस पुलिस चौकी दे इंचार्ज एएसआई राजकुमार वल्लों रेलवे लिंक रोड विखे कीता गया दौरा। ऐ ते कुछ होर खबरां इस छोटे जे ब्रेक तों बाद। फनलैंड अपने बच्चों को नेचर का अनुभव और राइड्स का फन दीजिए। आइए कंपनी बाग में सबके मनपसंद फनलैंड में और मजे लीजिए बेशुमार राइड्स, बोटिंग, रेस्टोरेंट, हॉर्स राइडिंग, आर्टिफिशियल जू, डांस और बहुत सारी एक्साइटिंग एक्टिविटीज का। एंट्री सिर्फ 5 रुपए से शुरू। Land in your city, unlimited fun. Tujhe dekha hua pagal, pagal, pagal. Body just a bottle, bottle. Passa chane ja, pan meri Yamaha. Let me hit the throttle. Let me make you move. ब्रेक तो बाद एक बार फिर तुहाडा स्वागत है। अमृतसर दे रेलवे लिंक रोड विखे कपड़े वेचण वाले दुकानदारां वल्लों अपनियां दुकानां वल्लों ज़्यादा समान दुकान तो बाहर सड़कां उपर लगाया जांदा है, जिस कारण सड़कां तो गड्डियां दा लंघना की पैदल चलना भी मुश्किल हो जांदा है। जिस दे चलदियां रेलवे लिंक रोड नाल लगदे पुलिस चौंकी सर्किट हाउस पुलिस वल्लों रेलवे लिंक रोड विखे दौरा किया गया और दुकानदारां नूं अपना समान अपन दुकानों की हद तक लगाने लिए हिदायत की गई। इस मौके चौकी इंचार्ज एएसआई राजकुमार वल्लों साडी टीम दे नाल गलबात करदिआं दुकानदारां नूं अपनी दुकानों की हद तक समान लगाने की हिदायत की गई अते ए गल ना मनन की सूरत में दुकानदारों खिलाफ कार्रवाई करने की गल आखी गई। सर लंडन बाजार में है और इतने आम जनता सारे जितना दुकानदार ने उस तरह सारे फड़ियां लगाते हैं, उस तरह ही मैं लगाइया ने और ये दौरा लगाया पुलिस वाले ने और जड़ा भी दौरा लगाया बहुत वधिया लगाया, कोई माड़ी गल नहीं, कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए है। लेकिन यह जो दायरा है इन्हों सारे चेतावनी दे के तुरना चाहिए ताकि जे रोड के अड्डे लगे ने सारे कह देना चाहिए भी एक लियाओ ताकि हिसाब ना अं भी सारे ला के रजिस्टरमेंट कर सकी है। जकदम चुकन का मतलब नहीं बनता, पहले नहीं हुई इन्होंने हमने आ गया उन्होंने कार्रवाई पा दी सारी अड्डे दते भी चुक लो तो लिया जाओ तो अंदर कर देना वो कर देना ये कर देना वो सिस्टम नहीं बनते इन्हें भाई यो ही है भी इन्होंने चाहिए भी एक इन्हों दायरा दे दौ ये सारा इन्ना दायरा है जे ताकि इतने सारे जने ला लो तो इस तो बाद कोई ना वधे तो ना कोई वधेगा भाजी। हर बाजार शहर हर शहर से तकरीबन संडे बाजार लगता है, जितों संडे बाजार लगता है तकरीबन वो तो सारे ट्रैफिक डिवाइड कर देंगे पुलिस थले डाइवर्ट कर देंगे ने भाई ना इधर ट्रैफिक आए तो ना ही कोई जाम लगे ना आम पब्लिक नूं कोई दिक्कत होवे। अज भी संडे बाजार शायद इन्होंने किसी की गड्डी रुक गई जिदे करके कार्रवाई की चाहिए है या ठीक है अपना किसी दायरे से रख दें भी ए लाइन है इस तो अगे अगे ना लगाओ। कई बंदे के बीच ऐसे है ने जेडे बहुत ज़्यादा वध जांदे ने ना वधन तो संडे बाजार अपना कमान रोटी सब कमान। मैं जी इत्थे चौंकी इंचार्ज सर्किट हाउस आ ते ये लिंक रोड पैंदा स्टेशन का जिते आम दुनिया की कंप्लेंट ये रही जी इत्थे व्हीकल लैके तो आना बड़ी दूर की गल आ पैदल तक जाना बड़ा औखा हुंदा आ। इन्हां नूं कई वारी जबानी चेतावनी भी दित्ती गई है भी रस्ते तो अगर ना लाया करो चीज़ा अपनी दुकान तक ही सीमित रहा करो पर इस गल नहीं मानते। अज अं इन्हों लैके जा रहे हैं जी देखते उस तो बाद बंदी कार्रवाई बनेगी वो कर देंगे जी फिलहाल ना लैके जा रहे जी इन्हों जे तो अगर हम विश्वास दवाते भी इंदा गलती नहीं होगी
तो फिर उन्होंने मौका देवे अदरवाइज बंदी कार्रवाई करा जी। ये 8 से 10 बंदे है जी इदा के जिन्हें रस्ता ब्लॉक किया हों। सर्दियों का मौसम शुरू है तो दुकानदारों वालों गर्म कपड़िया की जी सेल है दुकाना के बाहर तक लगाई जाती है, जिसन देखद हो रेलवे लिंक रोड जी मार्केट है इस रोड तो जी चौंकी लगती है सरकड़ाऊ चौंकी तो पुलिस वालों जरा दौरा किया रोड के उत्ते तो दुकानदारों चेतावनी भी दी है तो कुछ जोड़े दुकानदारों लैके चौंकी भी गए हैं। तो एको ही पुलिस प्रशासन का एक आखना है कि जो अपना एक दायरा सीमित रखन जो लोगों पैदल तक ही गड्डिया भी जरा जाना होंगे पैदल चलना इतने औखा हो जाता है तो दुकानदारों चाहिए कि अपना दुकान के अंदर सीमित समान रखन। तो दुकानदारों ने भी गल की है दुकानदारों का भी आखना है कि एक जी निर्धारित जगह तय की जाए सानू तो जे सारे जो कानून की जी सारे पालना करते हो अपनी दुकान के अंदर ही सारा समान रखन किसी ना कोई खिलवाड़ ना हो। कैमरामैन राजन कुमार दे नाल सुशील शर्मा फास्ट न्यूज़ अमृतसर। थाना अमेरिका पुलिस ने दोषी विक्रम सिंह वासी पिंड मूदल नूं गिरफ्तार करके उसके कब्जे विचों चोरी का मोटरसाइकिल बरामद किया है। दोषी नूं पेश कर अदालत विच रिमांड हासिल कर लिया गया है। होर खुलासे होने की संभावना है। वार्ड नंबर 4 के अधीन आते इलाके रणजीत एवेन्यू बी ब्लॉक के सनराइज पार्क की ब्यूटीफिकेशन का उद्घाटन कौंसलर हरपन औसला और कौंसलर सोनू दत्ती वालों किया गया। उन्होंने आख्या कि इस पार्क में विकास कामों के तहत हर सुविधा उपलब्ध की गई है। इस पार्क का शुभारंभ हलका विधायक सुनील दत्ती के दिशा निर्देशों से किया गया है। इस मौके इलाका वासियों वालों सरकार वालों किए गए इस उपराले की शलाघा की गई। इस मौके वार्ड प्रधान रमेश कुमार समेत बड़ी गिनती में इलाका वासी मौजूद सन। इतने सनराइज पार्क के साडे हलका नौर के एम एल ए श्री सुनील दत्ती रहनुमाई हेठ इतने समार्ट सिटी ने जरा इतने ब्यूटीफिकेशन की पार्क का वेखन वाली है। मरकरी लाइटा लाइया आ जिम लाए आ झूले लगे आ टाइल वर्क किया पेंट किया बहुत सोहनी पार्क बना दी गई है। सनराइज कल्ली रणजीत एवेन्यू नहीं 126 पार्क है हलका नौर के 126 पार्कों के डिवेलपमेंट के काम मुकम्मल कर दिए गए हैं। अज वार्ड नंबर 4 नॉर्थ हल्के सनराइज पार्क पैंती रणजीत एवेन्यू बी ब्लॉक उसे अज असी उद्घाटन किया है। एम एल ए सुनील दत्ती जी निर्देशों अनुसार जो डिवेलपमेंट के काम एसोसीएशन वालों दसे गए ही वो आज मुकम्मल किए गए हैं। फ्री फैमिली काउंसलिंग सैल वालों प्रोग्राम अमर शहीद के परिवार राष्ट्र के सशक्त आधार का आयोजन डॉक्टर सुराज ग्रोवर की अगुवाई हेठ किया गया। इस मौके पर हिंद समाचार के विजय चोपड़ा मुख मेहमान सन और उन्होंने सम्मानित किया गया। डॉक्टर सुराज ग्रोवर वालों शहीद परिवारों फंड राशि भी भेंट की गई। राकेश गुप्ता सुदर्शन कपूर अविनाश महेंद्रू साबका मंत्री डॉक्टर बलदेव राज चावला डॉक्टर अंजना सेठ समेत कई लोग इस मौके मौजूद सन। डिप्टी कमिश्नर कम जिला चोन अफसर गुरप्रीत सिंह खैरा के दिशा निर्देशों और जिला नोडल अफसर कम जिला सिक्ख्या अफसर सुशील कुमार तुली वालों उलेखे प्रोग्राम अनुसार भारत चोन कमिशन वालों योग्यता मिति 1 जनवरी 2022 अनुसार वोटर की हिस्सेदारी वधाने के लिए सुचारू वोटर सिक्ख्या ते चोन भागीदारी संबंधी गतिविधियां दी लड़ी वजो एक वोटर जागरूकता सेमिनार दा आयोजन जिला प्रबंधकी कॉम्पलैक्स विखे कीता गया। इस मौके नोडल अफसर स्वीप जसबीर सिंह गिल ने दस्या कि चोन प्रक्रिया नूं सफल बनाने विच हर समाज ते हर वर्ग की अहम भूमिका है। इस सेमिनार दे विच अमरजीत कौर अते सिमरत कौर भी मौजूद सन। पहली पातशाही साहब श्री गुरु नानक देव जी के प्रकाश पर्व के संबंध में समागम 28 नवंबर को गुरुद्वारा रानिका बाग में आयोजित किया गया। इस मौके पर वख-वख कीर्तनी जत्थों ने कीर्तन किया और लंगर वरताए गए। कौंसलर विकास सोनी ने गुरुद्वारा साहब को उप मुख्यमंत्री ओम प्रकाश सोनी वालों 5 लाख रुपए देने का ऐलान किया। एसजीपीसी मैंबर रजिंदर सिंह मेहता प्रधान रेशम सिंह सुसायटी प्रधान जे एस नागपाल रेशम सिंह वसीका हिम्मत सिंह गुरदीप सिंह जज गुरमुख सिंह बग्गा सुखजिंदर सिंह लवली समेत कई लोग इस मौके मौजूद सन। इस मौके पर मेडिकल कैंप भी लगाया गया। गुरु नानक देव जी का प्रकाश उत्सव जिहड़ा असी बड़ी श्रद्धा ते धूमधाम दे नाल पिछले हफ्ते निकल के गया सी मनाया और मैं समझदा कि सिर्फ पंजाब ही नहीं पूरे वर्ल्ड वर्ल्ड जिहड़ा गुरु नानक देव जी का पवित्र दिहाड़ा बड़ी श्रद्धा ते धूमधाम नाल मनाया गया। सो सोजी साहब ने अनाउंस किया सी 5 लाख रुपया जिहड़ा वो अगले हफ्ते तक निकल आ जाना है असी पर मैनूं लगता है कि 5 लाख ते चलो परमात्मा दे घर हमेशा मंगिया जाता दिता कभी नहीं जाता ਇਹ ਜਰੀਆ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਸ਼ੀਰਵਾਦ ਨਾਲ ਸੋਨੀ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਮੰਨੇ ਨੇ। ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਨੌਜਵਾਨ ਸੋਸ਼ਲ ਐਂਡ ਸਪੋਰਟਸ ਸੋਸਾਇਟੀ ਅਤੇ ਧਾਰਮਿਕ ਯੂਨਿਟ 1 ਨੂਰ
सेवा ट्रस्ट वालों इंदिरा कलोनी विखे खूनदान फ्री मेडिकल कैंप का आयोजन किया गया। इस मौके बड़ी गिनती लोगों ने पुज के खूनदान किया, माहिर डॉक्टरों वालों रोगियों के फ्री चेकअप किए गए। इस मौके डॉक्टर विशालदीप सिंह, गौरव शर्मा, सुखविंदर सिंह पिंटू, अरविंदर वड़ैच, रमेश चोपड़ा, जसपाल सिंह, कपिल शर्मा समेत बड़ी गिनती लोग मौजूद सन। जी एक नूर सेवा ट्रस्ट जी काम कर रही है, हर 6 महीने बाद जोड़ा खूनदान कैंप लगा रही है, तो होर भी वक् वक् कैंप लगाते जो तुम मैनुम इतने आने का मौका दिता, बहुत वधिया काम है, समाज वास्ते सब ना वड्डा दान कराते जो तुम। तख्त सचखंड श्री हजूर साहब बोर्ड के मीत प्रधान एस जी पी सी मैंबर गुरिंदर सिंह बावा सचखंड हरिमंदर साहब विखे नतमस्तक हुए, उन्होंने सरबत भले की अरदास की। उन्होंने श्री करतारपुर साहब कोरीडोर खुले जाने का दोवे सरकारों को धन्यवाद किया, आख्या कि श्री करतारपुर लांघा मुड़ खोलन के फैसले नाल सिख संगतां विच भारी खुशी पाई जा रही है। अकाल पुरख की बहुत बहुत कृपा है कि दास नूं अज खुले दर्शन होए ते इशनान दा दान मिलिया है, बड़ी कृपा अकाल पुरख की, एक जान के होर सारे समुचे जगत नूं खुशी की गल है कि जिहड़ा करतारपुर कोरीडोर खुलिया है जिहदे विच भारत सरकार ते पाकिस्तान सरकार की उद्यम नाल अज सारे नूं खुले दर्शन दीदार हो रहे हैं। गुरु महाराज इस तरह ही भाग लावे और सारी संगतां नूं खुले दर्शन दीदारे करे, और मेरी अपील है संगत अगे कि सारे हुम हुमा के करतारपुर आओ। श्री गुरु रामदास लोकलाई सोसाइटी वालों सरबत दे भले लई कीर्तन मुख सेवादार सुरेंद्र सिंह अरोड़ा वीर जी की अगवाई हेठ किया गया। अमरजीत सिंह नारंग, अमरजीत सिंह पसरीचा समेत कई लोग इस मौके हाजिर सन। भारतीय वाल्मीकि आदि धर्म समाज के मुख्य संचालक संत अशोक लंकेश की अगवाई हेठ चौरंगा लहराया गया और भगवान वाल्मीकि आश्रम के सरोवर की परिक्रमा कर विजय दिवस मनाया गया। इस मौके संयुक्त मुख्य संचालक विरोतम रतन हंस, ओम प्रकाश खटीक, राष्ट्र निर्देशक सतपाल दानव, सुभाष बेदी, मनमोहन सूद, बलबीर सूद समेत वड्डी गिनती विच टीम के मैंबर मौजूद सन। अज भारतीय वाल्मीकि आदि धर्म समाज रजिस्टर भारत वालों जिला संगठन वालों पावन वाल्मीकि तीर्थ की पवित्र से पाक धरती से कमलेश्वर टैंपल विच भगवान वाल्मीकि महाराज का भव्य सत्संग किया जा रहा है कि आज चुरंगे झंडिया के नाल विशाल संगत के नाल पावन वाल्मीकि तीर्थ की परिक्रमा की गई है। तो आज के इस शुभ मौके उत्ते मैं सारे अपने संस्था वालों भारतीय वाल्मीकि आदि धर्म समाज वालों बधाई भी दिना वा। मंदिर श्री राम भला जी ताम चैरिटेबल ट्रस्ट काले कन्नूपुर विखे श्री श्री 1008 महामंडलेश्वर अश्नील जी महाराज ने लड़के की शादी लिए जरूरत का समान दिता। श्री राम तीर्थ पंडित नानक चंद माता पिता वृद्ध आश्रम विखे माता शारदा महेश्वरी की अगवाई हेठ श्री रामायण के पाठ से भोग पाए गए और संकीर्तन होया, कई लोगों ने हाजिरी भरी। भगवान वाल्मीकि आश्रम विखे पूर्णमाशी तो चल रहे लवकुश विजय दिवस मेला एतवार को संपन्न हो गया और आखिरी दिन संगतां वालों वड्डी गिणती विच पहुँच के मत्था टेकया गया। इस मौके आम आदमी पार्टी के हलका पश्चिमी के संभावित उम्मीदवार डॉक्टर जसबीर सिंह संधु तूना साहब ट्रस्ट विखे नतमस्तक हुए और आशीर्वाद प्राप्त किया। इस मौके तूना साहब ट्रस्ट के गद्दी नशीन महंत मलकीयत नाथ, चेयरमैन ओम प्रकाश गब्बर, मंगल सिंह संधु, अमरजीत सिंह समेत बड़ी गिनती में मैंबर मौजूद सन। डॉक्टर जसवीर सिंह जी संधु भगवान वाल्मीकि जी के चरणों से नतमस्तक होने वास्ते आए हैं, उन्होंने सतमलकीता समारोह को आशीर्वाद लिया क्योंकि आम आदमी के सुभाविक कैंडीडेट हलका पछमी तो हाँ, असी
ਬਾਲਮੀਕ ਮਹਾਰਾਜ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਵੀ ਕਰਦੇ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬੀਆਂ ਪਾਸ ਕਰੇ ਜਿਸ ਜਿਸ ਨੇ ਵੀ ਭਗਵਾਨ ਬਾਲਮੀਕ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਲ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲਿਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਉਹਦੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜੇ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲੇ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੀ ਓਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਗੱਬਰ ਜੀ, ਸਾਈ ਨਵਾਬ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਪਤਵੰਤ ਸੱਜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕ ਜੀ ਸਭ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣ, ਅਸੀਂ ਸੰਤ ਮਲਕੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੋਂ ਅੱਜ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਆਏ। ਸ਼੍ਰੀ ਰਘੁਨਾਥ ਮੰਦਿਰ ਵਿਜੇ ਨਗਰ ਬਟਾਲਾ ਰੋਡ ਵਿਖੇ ਸ਼੍ਰੀਮਦ ਭਾਗਵਤ ਕਥਾ ਸਪਤਾਹ ਗਿਆਨ ਯੱਗ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦੌਰਾਨ ਪੰਡਿਤ ਮਨੋਹਰ ਲਾਲ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਕਥਾ ਅਭਿਆਸ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਅਤੇ 27 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਹਵਨ ਯੱਗ ਅਤੇ 28 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਲੰਗਰ ਭੰਡਾਰਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸਾਬਕਾ ਕੌਂਸਲਰ ਅਨੁਸਤਿਕਾ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੋਗਿੰਦਰ ਪਾਲ, ਵਿਨੋਦ ਕੁਮਾਰ ਸਮੇਤ ਕਈ ਲੋਕ ਇਸ ਮੌਕੇ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਮੰਦਰ ਸ਼੍ਰੀ ਬਾਕੇ ਬਿਹਾਰੀ ਕਾਲੂ ਰਾਮ ਜੀ ਮਜੀਠ ਮੰਡੀ ਵਿਖੇ ਹਰ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਠਾਕੁਰ ਜੀ ਨੂੰ 56 ਭੋਗ ਲਗਾਏ ਗਏ ਅਤੇ ਸੰਕੀਰਤਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਗਾਇਕ ਅਸ਼ੋਕ ਅਤੇ ਮਮਤਾ ਵੱਲੋਂ ਠਾਕੁਰ ਜੀ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਗੁਣਗਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਦਰਬਾਰ ਸੇਵਾ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਭਗਤ ਸਤਨਾਮ ਢਿੰਗਰਾ ਮੁੱਖ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਪਸਥਿਤ ਹੋਏ ਅਤੇ ਸਭ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿੰਦੀ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਪੰਡਿਤ ਵਿਨੋਦ ਸ਼ਰਮਾ, ਕਮਲ ਕਿਸ਼ੋਰ, ਸ਼ਿਵ ਕੁਮਾਰ, ਰਾਜੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ, ਲਾਲ ਸਿੰਘ ਢਿੰਗਰਾ ਸਮੇਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸਭਾ ਅਤੇ ਸਮੂਹ ਇਲਾਕਾ ਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਮਹਾਨ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਨਿਊ ਰਣਜੀਤਪੁਰਾ ਵਿਖੇ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਪੰਥ ਦੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਕੀਰਤਨ ਜਥਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਰ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਨਿਹਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਮਾਨ, ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ, ਗਿਆਨ ਸਿੰਘ, ਸੈਕਟਰੀ ਜਗਨਾਮ ਸਿੰਘ, ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਮੇਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਹਾਜ਼ਰ ਸਨ। ਅੱਜ ਫਿਰ ਮਹਾਨ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਜੋ ਹਰ ਸਾਲ ਸਲਾਨਾ ਸਮਾਗਮ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਜੋਰਦਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਸਦਕਾ ਸਲਾਨਾ ਸਮਾਗਮ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਰਸੋਂ ਰੋਜ਼ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਹੋਇਆ, ਜਿੰਨਾ ਸਵੇਰੇ ਭੋਗ ਪਏ ਆ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਆਰੰਭ ਹੋਇਆ 4 ਵਜੇ ਤੋਂ। ਵੱਖ ਵੱਖ ਹਜ਼ੂਰੀ ਆ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਆਖਿਰ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਖਬਰਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ। ਪੰਜਾਬ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਤੇ ਸਾਂਸਦ ਸ਼ਵੇਤ ਮਲਿਕ ਨੇ ਕੈਨੇਡੀ ਐਵਨਿਊ ਪਾਰਕ ਵਿਖੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹਾਲ ਦਾ ਕੀਤਾ ਸ਼ੁਭਾਰੰਭ। ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਰਕਾਰੀਆ ਨੇ ਕੀਤਾ ਵਿਕਾਸ ਕਾਰਜਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਭਾਰੰਭ। ਮੰਤਰੀ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਬਿਹਤਰੀਨ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਖਿਆ ਮੈਡੀਕਲ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜ ਕੁਮਾਰ ਨੇ। ਬਟਾਲਾ ਵਿੱਚ ਵਿਕਾਸ ਕਾਰਜ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜਾਰੀ, ਆਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਤ੍ਰਿਪਤ ਰਾਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਨੇ। ਅੱਜ ਦੇ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਬਸ ਇੰਨਾ ਹੀ, ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਬੁਲੇਟਿਨ 'ਚ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਫਸਟ ਵੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਖਬਰਨਾਮਾ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਧੰਨਵਾਦ।